एगलेस में लीवनिंग एजेंट क्या होता है, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। एगलेस केक्स में क्या होता है, योगर्ट जाता है। जब बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा डालते हैं, वो सोडा इज व्हाट, इट इज बेस, योगर्ट इज व्हाट, इट इज एसिड। तो वो क्या होता है, एसिड रिएक्ट विद बेस, अब वो न्यूट्रलाइज हो जाता है, वो एक सॉल्ट बनता है और साथ में गैस निकलती है, एंड दैट गैस इज कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो रिलीज होती है वो क्या करती है, वो हमारे केक को पूरा राइस देती है, सॉफ्टनेस देती है, प्रॉपर क्रम देती है, प्रॉपर टेक्सचर देती है।